आज हम साबूदाना खिचड़ी बनाएंगे। सबसे पहले 1 कटोरी साबूदाना 1 कटोरी पानी में 3 घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। अब 3 घंटे हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई में घी गरम करेंगे और थोड़ा सा मूंगफली भुनेंगे, उसे पीस लेंगे। अब हम कढ़ाई में जीरा डालेंगे, अदरक मिर्ची डालेंगे। अब कटा आलू डालेंगे, उसे भुनेंगे। अब हम पिसा हुआ मूंगफली डालेंगे। अब हम सोक किया हुआ साबूदाना मिलाएंगे, स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे, अच्छे से पकाएंगे। कटा हरा धनिया पत्ता डालेंगे और अच्छे से पकाएंगे 2 मिनट तक। अब हमारी खिली खिली साबूदाना खिचड़ी पककर तैयार है। अब सबके साथ आप खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है।